अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे नाज़रीन, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ आप बिल्कुल खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे। प्यारे नाज़रीन, क्या आपका बच्चा खांस के पागल हो रहा है और खांसी है कि बच्चे का पीछा नहीं छोड़ रही? हर तरह की मेडिसन सिरप वगैरह दे चुके हैं लेकिन फ़ायदा नहीं हो रहा, तो परेशान होने की तो ज़रूरत है ही नहीं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको इसके असबाब, अलामात और इसके इलाज से आगाह करने वाला, तो वीडियो को आखिर तक लाजमन देखिएगा। कभी ऐसा होता है कि बच्चे को शदीद खांसी लग जाती है, चेहरा खुश्क और कब्ज़ पैदा हो जाती है, बच्चे को पखाना 2 दिन तक 3 दिन तक भी बाज़ औक़ात नहीं आता, और चेहरे के अगर तासरात देखें तो बच्चे का चेहरा उतरा हुआ और खुश्की माइल महसूस होता है, जिस्म पर उसको अजीब सी कैफियत पैदा रहती है जिससे बच्चा बार बार खांसता है और वालिदैन हैं उसे सिरप पिलाते हैं, आर्जी अफाका होता है, बाज़ औक़ात वो भी नहीं होता, लेकिन ये खांसी है कि उसका पीछा नहीं छोड़ती। इस खांसी के जो असबाब हैं, सबसे बड़ा सबसे अहम सबब है सर्द खुश्क चीज़ों का ज़्यादा इस्तेमाल करना। जी बिल्कुल नाज़रीन मोहतरम, सर्द खुश्क चीज़ों से ऐसे बच्चे को दूर रखिए ताकि उसकी ये खांसी ख़त्म हो सके। अगर वो सर्द खुश्क चीज़ें नहीं छोड़ता तो उसकी ये खांसी दूर होना बहुत मुश्किल हो जाएगा। इसके लिए बड़ा बेहतरीन नुस्खा लाया हूँ। नुस्खा स्क्रीन पर चल भी चुका है लेकिन मैं आपको फिर बता देता हूँ। कलवंजी 20 ग्राम लेनी है, राई सुरख 20 ग्राम, तुख़्म मेथी 40 ग्राम, काकड़ा सिंगी 80 ग्राम और तुख़्म आलसी, ज़ौफ़ा, सुमा कल्पा हर एक 3 ग्राम हस्बे ज़रूरत शहद में मिलाकर दिन में 3 मरतबा दें। अल्लाह के फजलो करम से मरीज़ को, इस बच्चे को खांसी के हवाले से बहुत फ़ायदा होगा। और साथ ही बच्चे को शरबत सदर दें। आपको किसी भी अच्छे पंसार स्टोर से शरबत सदर मिल जाएगा। ये सुबह दोपहर शाम 1-1 चम्मच दें। अल्लाह के फजलो करम से मरीज़ की या बच्चे की ये खांसी बिल्कुल जड़ से ख़त्म हो जाएगी और आप यकीनन मुझे दुआएं देंगे। अगर आज की वीडियो आपको पसंद आई है, वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश करूँगा कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दीगर दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर भी कीजिए। अपने दोस्त अपने भाई हर्बलिस्ट हकीम अब्दुल मन्नान को इजाज़त दें। फिर किसी नई वीडियो में मिलते हैं। अस्सलामु अलैकुम।